आदरणीय चौहान सर के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। न्यू डाइट सिस्टम से जुड़े हुए सभी साधकों को प्यार भरा नमस्कार। माय सेल्फ पंड्या नरहरि भाई, लाखणी, नॉर्थ गुजरात। मेरा मोबाइल नंबर है 9724304267। साधक मित्रों, तप सेवा सुमिरन की ये श्रृंखला में हम आगे जा रहे हैं। कोशिश करते हैं क्या है ये नई भोजन प्रथा, क्यों अपनाना चाहिए, इसके बारे में समझाने की कोशिश कर रहे हैं। तो मित्रों, कल हमने देखा पका हुआ भोजन भी हमें नुकसान पहुंचाता है। बीमारी का कारण एक है कब्ज, और कब्ज सिर्फ और सिर्फ ये दो ही चीजों से होता है। कॉन्स्टिपेशन सिर्फ दो ही चीजों से होता है, दूध और दूध से बनी चीजें और पका हुआ भोजन। इन दो चीजों का पाचन सही ढंग से न होने की वजह से हमारे शरीर में जो मल बनता है वो चिकना बनता है, आंतों में चिपक जाता है। हमारी आंतों से 71 पार्ट्स जुड़े हैं, पॉइंट्स जुड़े हैं। जहां जहां मल चिपकता है वहां सर्कुलेशन स्लो हो जाता है या स्टॉप हो जाता है, बंद हो जाता है, वहां हमें तकलीफें होती है। यहां तक हमने जान लिया। अब हमें यह भी सोचना है, कुदरत हमारे लिए सब कुछ काम करती है। हमसे चाहे कोई भी गलती हो जाए, कुदरत उसे माफ करती है, उसको सुधारने की कोशिश करती है। उदाहरण के तौर पे देखें, मानो हमारा बेटा या बेटी या भाई, परिवार का कोई भी सदस्य सही रास्ते पे नहीं जा रहा है, गलत रास्ते पे जा रहा है। हर माँ बाप को उसकी चिंता होती है, फिक्र होती है। उसको सुधारने के कई तरीके उनसे हो सके कई तरीके आजमाते हैं, समझाने की कोशिश करते हैं। खुद से नहीं मानता, परिवार वालों से बात करते हैं। परिवार वालों से नहीं मानता, दोस्तों, रिश्तेदारों, समधियों, पड़ोसियों, हाँ, सब लोगों की सहाय हम लेना चाहते हैं। लोगों को कहते हैं बेटे को कुछ समझाओ। सारी कोशिशें असफल होती हैं और बेटा हमें साल में 8-10 लाख के कर्जे में डाल देता है। तो हम क्या करेंगे? क्या करेंगे? अब कोई रास्ता नहीं बचा, हम क्या करेंगे? आए दिन अखबारों में हम पढ़ते हैं नोटिस, हमारा बेटा हमारे कहने में नहीं है, इनके साथ यदि कोई लेन देन करेगा तो उसमें हमारी जिम्मेदारी नहीं है।
आज से इनके साथ हमारा कोई रिश्ता नाता नहीं है, ऐसी नोटिसें आती हैं। तो दोस्तों, कुदरत भी हम जो जो गलतियां करते हैं उनको सुधारने की कोशिश करती है, मगर इन कोशिशों को ही हम रोग समझते हैं और इन कोशिशों को हम नाकाम बनाने की कोशिश करते हैं। उदाहरण के तौर पे देखें, आइए, मानो हमारे पांव में एक कांटा चुभ गया है, कांटा लगा है। उस कांटे को हम नहीं निकाल रहे हैं, पांव में ही रखते हैं। तो सोचो वहां क्या होगा। कांटा निकालने का काम हम नहीं करते हैं तो तुरंत हर माँ बाप को फिक्र होती है अपने बेटे की। बेटा ना समझे, पता नहीं है इसका रिजल्ट क्या आने वाला है। तो माँ बाप फिक्र करते हैं। इसी तरह कुदरत हमारी फिक्र करती है और उस कांटे को बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। कैसे? वहां पीड़ा होगी, धीरे धीरे वहां रस्सी होगी और रस्सी बाहर निकलेगी, रस्सी के साथ वो कांटा बाहर निकल जाता है अपने आप, हम नहीं निकालेंगे फिर भी। और कांटे को देखो तो बहुत बहुत नॉर्मल है। हम ठीक से देख भी न सके, बहुत छोटा सा है। तो इतना छोटा सा कांटा भी जो बॉडी में जरूरत नहीं है उसको कुदरत नहीं रखती है, निकाल देती है, क्योंकि उसकी बॉडी में जरूरत नहीं है, निकाल देती है। तो अब हमारे दिमाग में ये सवाल आना चाहिए, होना चाहिए, तो कुदरत ये मल क्यों नहीं निकालती है जिसकी जरूरत नहीं है, आंतों में चिपका है, तो कुदरत उसको क्यों नहीं निकालती है? इतनी फिक्र है हमारी, कांटा नहीं रहने देती तो मल क्यों रहने देती है? तो दोस्तों, कुदरत मल को निकालने का काम भी करती है। सीधे तौर से निकलता नहीं है, गलत भोजन की वजह से आंतों में चिपका है। हर रोज हम टॉयलेट जाते हैं, नहीं निकलता है। तो कुदरत उसको निकालने के लिए उस मल को रूपांतरित करती है। मल का रूपांतर होता है। मुख्यतया 4 चीजों में उसका बदलाव करती है, रूपांतर करती है। कफ, पित्त, गैस, वात, सूक्ष्म अनेक स्वरूपों में रूपांतर करते करके हमारी बॉडी में से ये मल को निकालने के लिए लगातार कुदरत कोशिश कर रही है, लगातार कर रही है। मानो मल का रूपांतर कफ में हो गया, तो अब कफ को बाहर निकालना है। कफ को बाहर निकालने के लिए कुदरत क्या करेगी? सबसे पहले हमें सर्दी जुकाम होगा और नाकों के जरिए ये कफ को बाहर निकालेगा। नाकों में से जो निकल रहा है वो कूड़ा ही निकल रहा है, मल का ही एक स्वरूप ही निकल रहा है, एक गंदगी ही निकल रही है। अब हमें ये सोचना चाहिए जो निकल रहा है वो अच्छा है या बुरा है? जो निकल रहा है वो अच्छा है या बुरा है? अच्छा ही है, क्योंकि कूड़ा निकल रहा है। मगर सर्दी जुकाम को भी हम रोग समझते हैं, उसको हम रोग समझते हैं।
सर्दी जुकाम हुआ नहीं, पहले घरेलू नुस्खे बताने वाले लोग मिल जाएंगे। ये काढ़ा पियो, ये पियो, तुलसी पियो, अदरक पियो, लौंग डाल के पियो, कुछ ना कुछ घरेलू नुस्खे। उससे ठीक नहीं होता है, कोई डॉक्टर का रास्ता बता देते हैं, वहां जाओ, वो डॉक्टर बहुत अच्छे हैं, और हम डॉक्टर के पास जाते हैं, और डॉक्टर के पास जाके हम खुद डॉक्टर बन जाते हैं। सर अब तो सहा नहीं जाता, बारंबारी गोली दो, या फिर ऐसा करो इंजेक्शन ही दे दो, या फिर ऐसा करो बोतल चढ़ा दो, आज ही सर्दी जुकाम मिटना चाहिए। डॉक्टर समझाने की कोशिश करते हैं हमें, भाई इतना क्यों, वो तो मिट जाएगी, ठीक है, आए हैं तो नॉर्मल टेबलेट्स देते हैं। नहीं नहीं सर, ऐसे नहीं। तो फिर हम अच्छी तरह से सोचते हैं, डॉक्टर साहब लोग जो अस्पताल में आते हैं, सुबह में दिया अगरबत्ती जलाते हैं, किसके लिए? भगवान से यही प्रार्थना होती है क्या कि कोई ना आए हमारे यहां? बिल्कुल नहीं। समझ जाते हैं, ठीक है चलो, तो दवाई देकर उस पर बूच लगा देते हैं। क्या दवाई दी? अंदर जो कफ है उसको सुखाने की। कफ सूख गया, बाहर निकलना बंद हो गया, हमने समझ लिया सर्दी जुकाम मिट गया। कुदरत बोलती है ठीक है बेटा, चलो कोई बात नहीं, तूने एक गलती की है, मैं दूसरे तरीके से निकालने की कोशिश करता हूं। फिर कुदरत खांसी करती है, उधरस खांसी। दवाई की वजह से कफ जम गया है, तो पहले खाली यूं ही खांसी आएगी, कफ कुछ भी कफ नहीं निकलेगा, खाली खांसी। कुछ दिन लगातार खांसी खाएंगे, बाद में कफ अंदर से छूटा पड़ेगा, निकलने की शुरुआत होगी, तब हम कहते हैं कि अब खांसी या उधरस पक गई। मगर शुरुआत में जो खाली खांसी आती है उसको भी हम सहन नहीं कर पा रहे हैं, उसके भी नुस्खे, घरेलू उपचार, ठीक नहीं हुआ, फिर अस्पताल, फिर बूच मरवा दिया। कुदरत फिर भी गुनाह माफ करते, चलो बेटा कोई बात नहीं है, मेरे पास और भी तरीका है। फिर हमें दस्त कर देती है, दस्त के जरिए ये कूड़ा निकालने की कोशिश करती है कुदरत, दस्त हो जाता है। मगर हम लोग अच्छी तरह से जानते हैं, और हमारे दिमाग में भी ये डेटा फिट हो गया है, टॉयलेट तो एक ही बार जाना चाहिए। दूसरी बार यदि किसी को भी हम टॉयलेट जाते हुए देखते हैं तो हम तुरंत उसको रोकते हैं, डांटते हैं, ओ भाई क्यों, क्या हुआ? अभी तो गए थे सुबह में, क्यों दोबारा? खाने का ख्याल रखो, क्या खाया था? वो बेचारा दोबारा जाने वाला भी शर्मा जाता है, मानो कोई गुनाह करने जा रहा हो। और हमें भी जाने की इच्छा होती है, तो हम भी उसको रोकने की कोशिश करते हैं। आदत पड़ जाएगी, कल दोबारा जाना पड़ेगा। तो दूसरों को टोक टोक के और अपने आप को रोक रोक के हमने ऐसा नियम बना लिया है कि टॉयलेट तो एक ही बार जाना पड़ेगा। तो ये दस्त हो जाता है, इसका इलाज करवाते हैं।
बॉडी में से पसीना भी जो निकल रहा है वो भी मल का प्रकार है। पसीना निकलता है वो भी मल का प्रकार है। देखो कई लोगों के पसीने में इतनी दुर्गंध होती है, हम पास में बैठ भी नहीं सकते हैं। हाँ, वो भी मल है। कानों में से हम निकालते हैं, फ्री बैठे होते हैं तो वो भी मल है। नाकों में से निकालते हैं, वो भी मल है। हमारी नाभि में से निकालते हैं, वो भी मल है। ट्राई करो, नाभि में से मल निकाल के हाँ उसको सूंघने की कोशिश करो, क्या दुर्गंध है पता चलेगा। तो कहने का मतलब है कुदरत हर तरीके से कूड़े को बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। हमारे सर में, बालों में जो डैंड्रफ, वो क्या है? वो भी मल ही निकल रहा है, मगर उसको भी हम रोग मानते हैं। पसीना ज्यादा निकलता है उसको रोग मानते हैं, पसीने को रोकने की कोशिश करते हैं। अपने आप को बुद्धिजीवी मानने वाले हम कुदरत के हर प्रयासों को नाकाम बनाने की कोशिश करते हैं और उसका बाहरी इलाज उपचार करते हैं। फिर कुदरत अपना हाथ अद्धर कर देते हैं, जैसे माँ बाप ने बेटे के लिए नोटिस दी अखबारों में। हाँ, ऐसे कुदरत हाथ अद्धर कर देती है, बेटा तुझे बचाने के लिए, तुझे स्वस्थ रखने के लिए मेरे पास इतने ही उपचार थे। तूने एक भी काम में मुझे मदद नहीं की, मेरा साथ नहीं दिया, अब जो परिणाम है वो तुझे भुगतना है। हमें बुखार आता है, वो भी मल को बाहर निकालने की प्रक्रिया है। 105-10 डिग्री बुखार आता है, आने दो, फिक्र मत करो। मल को जलाने के लिए इतनी गर्मी अंदर से कुदरत पैदा करती है, मल को जलाती है। हाँ, वो भी एक मल को बाहर निकालने की कोशिश है, मगर हर कोशिशों को हम नाकाम कर देते हैं और फिर जो परिणाम हमारे सामने आता है, एसिडिटी, बीपी, डायबिटीज, कैंसर, ना जाने क्या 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 रोग। तो दोस्तों, हमें ये अच्छी तरह से समझना चाहिए, सर्दी जुकाम कोई रोग नहीं है, खांसी कोई रोग नहीं है, दस्त हो जाता है, डायरिया, ये कोई रोग नहीं है, पसीना ज्यादा निकल रहा है, ये कोई रोग नहीं है, सर में, बालों में डैंड्रॉफ्स, ये कोई रोग नहीं है। इनके लिए हमें इलाज नहीं करना चाहिए। शरीर की सफाई होगी, शरीर की शुद्धि होगी। सफाई की जरूरत अंदरूनी है। हाँ, बाहर से तो हम बहुत कोशिश करते हैं, बाहर से बहुत कोशिश करते हैं बॉडी की सफाई के लिए। कौन सी ब्रांड का शैम्पू यूज करें, कौन सी ब्रांड का साबुन यूज करें, कौन सी ब्रांड का हेयर ऑयल यूज करें, बॉडी लोशन कौन सी ब्रांड का। कई लोगों के बाथरूम में, हमें कहीं बाहर जाना होता है तो देखते हैं कई लोगों के बाथरूम में ऐसी चीजें पड़ी होती हैं बॉडी पे लगाने के लिए, इतनी सारी बोतलें जमा होती हैं। हाँ, मैंने पूछा क्या है इतना सारा, क्या है? तो बोले ये नहाने से पहले, ये नहाने के बाद, ये लगाओ, ये लगाओ, ये लगाओ। हम तो कभी साबुन से भी नहीं नहाते हैं। हाँ, हम तो नहाने के लिए साबुन का भी उपयोग नहीं करते हैं। क्या जरूरत है? बाहर की सफाई से कोई फायदा होने वाला नहीं है। जब तक अंदरूनी सफाई नहीं होगी कोई फायदा नहीं है। देखो, पर बगल में कोई बैठा होता है, उसके श्वास की कितनी दुर्गंध होती है। हाँ, श्वास की दुर्गंध, हाँ, पायोरिया हो गया हम ऐसा बोलते हैं। हाँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ,
और लोग कौन से टूथपेस्ट यूज करें। हाँ, अलग अलग टूथपेस्ट की कंपनियां निकली हैं आए दिन, ये लगाओ ये लगाओ ये लगाओ। चाहे कोई भी टूथपेस्ट का उपयोग करो, कभी सांस की दुर्गंध दूर होने वाली नहीं है, क्योंकि दुर्गंध अंदर है, अंदर से वो बाहर निकल रही है। हाँ, ब्रश कर करके मसूड़ों को खत्म कर दिया हमने, और आए दिन नए नए डेंटिस्ट हाँ हमारे सामने खड़े रहते हैं। कहाँ थे पहले डेंटिस्ट, दांतों के डॉक्टर है थे ही कहाँ पहले। हाँ, शायद कहीं कोई बड़ी सिटी में हाँ सुनने को मिलता था। आज छोटे छोटे गांव में भी दांतों के डॉक्टर। क्या है ये, किसी के घर में दातुन नहीं रहा। जब तक दातुन था तब तक डेंटिस्ट नहीं थे। हाँ, दातुन खत्म हो गया। हाँ, दातुन की भी मार्केट लगती थी पहले शहरों में, शाम को दातुन की भी बाजार लगती थी, मार्केट। लोग दातुन लेने के लिए हर शाम को निकलते थे, चलो दातुन लेने के लिए जाएं। नीम का दातुन, बबूल का दातुन, हाँ अलग अलग पेड़ों के दातुन लोग करते थे। मजबूत दांत थे, मसूड़े मजबूत थे। आज किसी की हिम्मत नहीं सुपारी खाने की, दांतों से सुपारी तोड़ते थे, दांतों से सुपारी। हाँ, साबुत सुपारी दांतों से तोड़ते थे। तो दोस्तों, विकास के नाम पर हम लोगों ने हमारे ही पांव पे कुल्हाड़ी लगा दी है, और अभी भी रुकते नहीं हैं, लगाए जाते हैं लगाए जाते हैं। नुकसान हमारा ही है। ठीक है, तो ये दो चीजों को हमें छोड़ना है, मिल्क और पका हुआ भोजन। दो चीजों को छोड़ने से ही हमारी अंदरूनी सफाई बिल्कुल पूर्ण हो जाएगी, हमारा तन शुद्ध हो जाएगा। जिसका तन शुद्ध उसका मन शुद्ध। ठीक है, तो न सर्दी रोग है, न जुकाम रोग है, न डायरिया रोग है। हाँ, ये कोई रोग नहीं है। तो इसके बारे में हमें अच्छी तरह से समझ लेना चाहिए। फिर हमारे सामने सवाल ये आता है, आपने मिल्क और मिल्क से बनी चीज़ों को खाने के लिए मना कर दिया, पका हुआ भोजन खाने के लिए मना कर दिया, तो बचा क्या हमारे लिए खाने के लिए? बचा क्या, क्या खाए हम? हाँ, क्योंकि ज्यादातर हम लोग, माफ करना मेरी थोड़ी मजाक करने की भी आदत है, ज्यादातर हम लोग खाने के लिए जीते हैं, खाने के लिए। हाँ, अब एनडीएस में आने के बाद हमें ये जान लेना है, ये समझना है, हमें जीने के लिए खाना है, खाने के लिए नहीं जीना है, जीने के लिए खाना है। और जीने के लिए खाने के क्या क्या चीज़ें कुदरत ने हमें दी है, उनकी और हम कल बात करेंगे। धन्यवाद। काफ़ी लोगों के मैसेज मुझे मिल रहे हैं, अच्छी जानकारी लोगों को मिल रही है, बहुत बहुत शुक्रिया अदा कर रहे हैं लोग। उम्मीद रखता हूँ ये ऑडियो क्लिप आप सुने, परिवार में सुनाए, फ्रेंड सर्कल में, रिश्तेदारों में, जो ग्रुप से आप जुड़े हैं, सभी तक ये मैसेज पहुंचाए। यह एक सेवा का काम है। धन्यवाद।